दोस्तों क्या आपका फोन खराब होता है और आप इसको बनने के लिए देते हैं दुकानों पर। दोस्तों अगर आप अपने फोन को रिपेयर होने के लिए देते हैं तो बिल्कुल सतर्क हो जाइए, क्योंकि दोस्तों दिल्ली में एक ऐसा हादसा हुआ है जिसकी वजह से लोग काफी परेशान हैं। दोस्तों गफ्फार मार्केट में एक दुकान है जहां पर दीक्षिता नाम की लड़की ने अपना फोन दिया। फोन देने के बाद दोस्तों उसके फोन से पर्सनल इंफॉर्मेशन निकाल के अब उसको वार्निंग्स आती हैं। दोस्तों अब उसको आते हैं थ्रेट्स कि उसके डिटेल्स को अब डाल दिया जाएगा इंटरनेट पे। दोस्तों वो इससे परेशान होकर दिल्ली पुलिस में एक रिपोर्ट भी दर्ज कराई है। लेकिन दोस्तों अगर आप ऐसा कर रहे हैं बिल्कुल सतर्क हो जाइए। अगर आप अपना फोन रिपेयर सेंटर पे दे रहे हैं, मोबाइल शॉप पे दे रहे हैं, तो उसमें से सारे डाटे को या तो लॉक करके रखिए या तो उसमें से निकाल लीजिए फिर डाल लीजिएगा। बिल्कुल भी रिस्क मत लीजिए।